गाइस, आप में से कुछ लोगों ने हवाई जहाज का सफर तो किया होगा, पर गाइस हवाई जहाज पर आप कोई भी पानी की बोतल या लिक्विड नहीं ले जा सकते। और गाइस, अगर आपको पानी ही ले जाना है तो आप एयरपोर्ट पर उनकी शॉप से खरीद सकते हैं। अब कुछ लोग ये भी सोच रहे होंगे कि प्लेन में भला पानी के लिए कौन मना करेगा, पर गाइस इसके पीछे का कारण ये है कि कई बार ऐसे मामले सामने आए हैं जिनमें लोगों ने पानी में कुछ ऐसा पदार्थ मिलाया है जो कि हाई प्रेशर में जाकर धमाका कर सकता है। इससे बड़ी दुर्घटना होने की संभावना रहती है या फिर कोई अन्य घटना भी घट सकती है। इसी को ध्यान में रखते हुए कोई भी पानी की बोतल या लिक्विड नहीं ले जा सकता। कैसी लगी ये जानकारी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें।